तो आज मैं देखती हूँ कि मम्मी यहाँ पे बास्केट लेके कहीं तो भी जा रही थी, तो मैं मम्मी के पीछे पीछे कैमरा लेकर चल दी। तो मैं देखती हूँ कि मम्मी यहाँ पे कुछ तो भी पत्ते तोड़ रहे थे। तो मैंने मम्मी से पूछी कि मम्मी ये क्या है। तो मम्मी ने मुझे बोली कि ये थालकुनी पाता है। जैसे कि आपको पता ही है कि मैं एक बंगाली हूँ एंड बंगाली में हम इसको थालकुनी पाता बोलते हैं। आप लोगों ने इसको पहले कभी देखा है कि अगर देखा है तो आप लोग इसको क्या बोलते हो मुझे कॉमेंट में बताओ। एंड आप लोगों ने पहले इसको कभी खाया है कि नहीं ये भी बताना। तो मैं मम्मी से पूछती हूँ कि मम्मी आप इसका क्या करने वाले हो। तो मम्मी मुझे बोली कि मैं इसको भी सिलबट्टे पे पीसने वाली हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो कि मम्मी यहाँ पर थालकुनी पाता को सिलबट्टे पे पीस रही है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना।